माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। खाली लेंथ देखिए आप, लेंथ माशाल्लाह। माशाल्लाह, सिर्फ कलर की शाइन देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह। ब्यूटी ब्यूटी माशाल्लाह। Hi, hello, namaskar and assalamu alaikum to all my friends and viewers of HD Goat Farms। जो अभी बच्चा आप स्क्रीन पे देख रहे हैं इसका नाम बगीरा है, और अगर आप गौर से देखें माशाल्लाह से कंप्लीट जेट ब्लैक कोटा, जो बहुत ही रेयर कलर कॉम्बिनेशन में आता है। जनरली जो असल कोटे का रंग है वो करोली कोटे का रंग होता है, जो फुल ब्लैक होता है और जिनके पैर लाल और कान लाल होते हैं। जेट ब्लैक कोटे बहुत ही रेयर होते हैं, और अगर आप ये बच्चे को गौर से देखें तो माशाल्लाह से इसके कलर के अंदर शाइन, इसके चेहरे के ऊपर का जो कोटे का पफ जो आता है, माशाल्लाह से लंबे कान और लंबी बॉडी, ये कुल मिला के बकरे को बेहद खूबसूरत बनाते हैं माशाल्लाह माशाल्लाह। ये बच्चा करंटली 6 दांत के ऊपर है, इसकी हाइट अराउंड 40 इंच है, और इसका वेट आप पकड़ के चले 90-95 kg अप्रॉक्सीमेट है। ओवरऑल बच्चा माशाल्लाह से बेहतरीन क्वालिटी का है, 2020 के लायक भी है, बट अगर आप इसको 2021 के लिए रोकें तो माशाल्लाह से आउटस्टैंडिंग बनेगा। करंटली ये बच्चा रत्नागिरी के अंदर है, अपना ही दिया हुआ है, लेकिन अगर आप इसको बुक करें तो आपको बॉम्बे या पूना जहां भी आप चाहें उसकी डिलीवरी मिल जाएगी। ये कॉम्बिनेशन कम्प्लीटली अलग है, जैसा कि हम मालवा देखें, पतीरा देखें, सोजात देखें। 99% बकरे ये सब ब्रीड के फुल वाइट खूबसूरत दिखते हैं, और 1% कुछ बकरे ऐसे होते हैं जो कलर कॉम्बिनेशन में अच्छे लगते हैं, लेकिन कोटे के अंदर इसका कंप्लीट ऑपोजिट होता है। हार्डली 1% बकरा कोटे का फुल वाइट में खूबसूरत दिखता है, और बाकी 99% बकरे कलर कॉम्बिनेशन में ही आउटस्टैंडिंग और अट्रैक्टिव लगते हैं, और कलर कॉम्बिनेशन में ही कोटे की वैल्यू है। लेकिन ख़ासकर जेट ब्लैक कलर जो बहुत ही रेयर दिखता है, वो कोटे को कम्प्लीटली एक अलग ब्यूटी के स्टैंडर्ड पे लेके जाता है। और ख़ासकर अगर आप ये बच्चा उसका एक परफेक्ट एग्जाम्पल है, जेट ब्लैक ब्यूटी। इन शॉर्ट माशाल्लाह से अग्रेशन, बॉडी लेंथ, कान की लेंथ, रुबाब और चंचलता माशाल्लाह से कंप्लीट पैकेज है और पालने लायक चीज़ है। ये बच्चा अपना ही दिया हुआ है, और इसके करंट ओनर का नाम इब्राहिम है। मैं उसका नंबर स्क्रीन पे भी दे दूंगा, और आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। आपको अगर ये नायाब और बेहतरीन और बेहद खूबसूरत बच्चे में इंटरेस्ट हो तो डायरेक्टली आप इब्राहिम से व्हाट्सअप पे बात करके इसका सौदा कर सकते हैं। एट लास्ट, thank you very much for watching this video, and take good care of yourself, and see you soon inshallah. Allah Hafiz.